So hi, good evening everybody, welcome to the session, welcome to the analysis of CLAT paper 2021. The undergraduate paper is absolutely over. Now we are on the analysis of the paper as to what exactly came in the paper, as to what is going to happen and what would be the respective cutoff, maybe according to the situation and the circumstances that I figured it out right now at this moment of time. After talking to lot many students, I have gauged some calculations that I am going to reveal in front of you, and this is absolutely a calculation that is based on my own research. So it has nothing to do with anybody. What I'll be telling would be something that I have analyzed, would be something that I have a reason to tell that, and I have something that I could do just after the examination, because the collection of data would reveal each and every element as to what would be the cutoff for the respective colleges in the undergraduate program. So as per you people, I would just like to take the idea as to what are your views. In fact, you have been preparing for CLAT for the last so many days, so many months, so much of time. So what are your idea of understanding when it comes to CLAT 2021 paper? I just want anybody who could put some light on this as to what you figured out after writing this paper. In fact, while writing the paper, what you have figured out after the CLAT 2021 paper. तो आप में से यदि कोई भी कुछ बताना चाहता है तो आप आराम से बता सकते हो मेरे को, आपको क्या लगा इस पेपर में. Everything that I have felt, I will be definitely going to disclose it. I am definitely going to reveal each and every idea about this paper. But what you felt about this paper, you just have to tell me. आपको कैसा लगा? What did you fare in the paper while writing the exam called CLAT 2021 in the undergraduate format? I have scanned the question paper. I have kept the question paper right in front of you. You can see. I am not expecting anybody to read this question paper. Because we are not right now to analyze each and every question one by one, and we are not supposed to calculate as to what is the right answer and what are the reasoning behind that answer. Obviously, over a period of time, the CLAT consortium is definitely going to reveal the right answers, and based on that, we'll be able to figure it out as to what are the right and what are the wrong answers. तो ये आपके सामने पेपर है. इस पेपर को यदि मैं एनालाइज करने जाता हूँ तो आपको बड़े आराम से समझ में आएगा कि क्लैट कंसोर्टियम जितने बड़े बड़े अनाउंसमेंट के साथ लास्ट ईयर पेपर के पैटर्न के कॉम्पोजिशंस को बताया था, इनफैक्ट कि पेपर में किस तरह के क्वेश्चंस होंगे, इनफैक्ट द वैरायटी ऑफ थिंग्स दैट दे हैव यू नो ट्राइड टू चेंज सो दैट दे कुड इनकॉर्पोरेट पीपल टू कम आउट विथ you know logical bent of mind with analytical skills and all that. वो इस साल के पेपर को देखने के बाद ऐसा नहीं लगा कि कंसोर्टियम उसको कंटिन्यू कर पाया. लास्ट ईयर के पेपर में बहुत फ्रेशनेस था, देर वॉज लॉट ऑफ फ्रेशनेस इन द लास्ट ईयर पेपर, जो कि इस साल मेरे को फ्रेशनेस नहीं लगा पेपर में. आई डिड नॉट फाइंड एनी फ्रेशनेस इन द पेपर. आई डिड नॉट फाइंड एनी ड्रिफ्ट. आई डिड नॉट फाइंड एनी ड्रिफ्ट इन टर्म्स ऑफ डायरेक्शन ऑफ द पेपर, in terms of bringing a little different intellectual caliber in preparing the paper. Aisa mujhe is saal nahi laga. Aisa laga ye theek 2019-2018 ka jo paper tha, theek kuch us prakar se paper hai, sirf presentation badla hai. To aap yadi dekhoge to mereko aisa laga ki yaar sirf inhone presentation ko change kiya hai. Lekin paper mein 2018-2019 ka jo pattern hota hai paper mein tha, टोटली फैक्चुअल बेस्ड पेपर होता है. इनफैक्ट तो यदि आपको उस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन से इफ यू नो द फैक्ट यू आर एबल टू फिगर आउट द आंसर, और यदि आपको फैक्ट नहीं पता यू वॉन्ट बी एबल टू फिगर आउट द आंसर. आई कुड सी सम ऑफ यू आर राइटिंग इट वॉज ओवरऑल ए गुड पेपर एंड ए मॉडरेट पेपर विथ सम ट्रिकी क्वेश्चन. आई रियली डिड नॉट फाइंड टू मच ऑफ ट्रिकी क्वेश्चन इन द पेपर. इट वॉज अ मॉडरेट फ्यू क्वेश्चन वेर कन्फ्यूजिंग,
ओके मैथ्स वाज इजी, डेफिनेटली मैथ्स वाज एब्सोल्युटली इजी। यदि यदि कोई ये कहता है ना कि क्लैट प्रिपेयर करना है मेरे को और मेरे को ना मैथमेटिक्स वाला सेक्शन करना नहीं है, तो आज जो मैथ्स का सेक्शन छोड़कर आया है ही इज गोइंग टू रिपेंट कि मैंने मैथ्स का सेक्शन क्यों छोड़ा है, क्योंकि उसके अंदर कुछ भी नहीं था, इतना बेसिक था, इतना एलिमेंट्री था, मतलब कुछ था ही नहीं यार। मतलब आपने क्यों छोड़ा, आप पेपर देखने के बाद अपने आप आपको समझ में आएगा। तो आई वॉज जस्ट सेइंग दैट क्लैट कंसोर्टियम कुड नॉट मेंटेन द लेवल ऑफ पेपर दैट इट हैज डिसाइडेड लास्ट ईयर कि हम ऐसा कुछ बनाने वाले हैं, वो मुझे इस साल पेपर में नहीं दिखा फ्रैंकली स्पीकिंग। जितना कंसोर्शियम ने वादा किया था दैट वी वॉन्ट फ्रेश माइंड टू कम, वी वॉन्ट फ्रेश यू नो क्वेश्चंस, फ्रेश मेथड्स, फ्रेश आइडिया ऑफ कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, फ्रेशनेस इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ पेपर। क्योंकि जब आप एक पर्टिकुलर ढर्रे पे 15 साल 10 साल 12 साल पेपर करते हो ना, तो आप बिलीव करो कि उस पेपर में कुछ बच नहीं जाता है। दैट मीन्स यदि आप 10 साल का पेपर करके पेपर एग्जाम देने के लिए उतर जाओ तो यू आर एबल टू क्रैक दैट पेपर, तो कोई दिक्कत नहीं। इसीलिए होता ये था कि somebody who has trained himself or herself very well would be able to get lot of mileage in such kind of papers. तो आप उठा करके देखो 2000 मुझे ही कितना टाइम हो गया, I entered into this particular teaching methodology in the year 2009. तो 2009-2008 में तो बैंगलोर ने एग्जाम कॉन्डक्ट कराया था विच वॉज डिफरेंट, 2009 हैदराबाद ने कॉन्डक्ट कराया था विच वॉज अगेन ए डिफरेंट सेट ऑफ पेपर, फिर जो 2010 से भोपाल ने एग्जाम कंडक्ट करना चालू किया, तो 2010 से लेकर 2019 तक पेपर एक ही ढर्रे पे चला, ठीक है। तो ये कितना साल हो गया, 10 साल करीब हो गया, 2010 फिर 11 से लेकर 2019 तक, सो यू कैन से 10 ईयर्स द पेपर डिड नॉट चेंज टू मच, सब कुछ वही था, जीके उसी पैटर्न पे आता था, लॉजिक उसी पैटर्न पे आता था, इंग्लिश उसी पैटर्न पे आता था, मैथमेटिक्स उसी पैटर्न पे आता था, देर वॉज नो चेंज एट ऑल। लीगल में थोड़ा बहुत अप एंड डाउन होता रहा, बट यू नो दैट पीपल हु प्रिपेयर जीके फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग आफ्टर ए पीरियड ऑफ टाइम दे फाइंड जीके इनफैक्ट द लीगल रीजनिंग टू बी द मोस्ट ईजिएस्ट सेक्शन ऑफ ऑल ऑफ देम। बहुत सारे बच्चे जिनको यूजुअली लगता है कि यार लीगल रीजनिंग इज सपोज टू बी ए वेरी डिफरेंट सेक्शन, बहुत इंजॉय करते हैं स्टूडेंट्स इसको, और बाद में उस इंजॉयमेंट के कारण इस पर्टिकुलर सेक्शन को बहुत मजे से करते हैं, एंड दैट इज ऑल्सो द रीजन वाई पीपल फाइंड लीगल रीजनिंग सेक्शन टू बी वेरी इजी बाई द टाइम दे फिनिश देयर प्रिपरेशन। तो इसीलिए अब मैं आपको बोलूंगा कि 2010 से लेकर 2019 तक पेपर में बहुत ज्यादा चेंजेस मैंने तो नहीं देखा, क्योंकि मैंने हर साल का पेपर देखा है। तो इस साल का पेपर देखने में ऐसा लग रहा है कि सर बहुत ही क्रिटिकल बेंड से पेपर रखा गया, बट टू बी वेरी फ्रैंक, टू बी वेरी प्रिसाइज एंड टू बी वेरी एक्यूरेट इन माई वर्ड्स, मेरे को ये बिल्कुल पुराने पैटर्न का ही पेपर लगा, बहुत ज्यादा डिफरेंस मेरे को नहीं लगा। प्रेजेंटेशन आप कह सकते हो दैट द प्रेजेंटेशन ऑफ द पेपर वॉज डिफरेंट, एब्सोल्युटली न्यू, बट द प्रेजेंटेशन ऑफ क्वेश्चन वेर द सेम एज दैट ऑफ द ईयर फ्रॉम 2010 ऑनवर्ड्स टिल 2019। इंग्लिश में टोटल 6 पैसेजेस थे, आपने देखा होगा, पैसेजेस की लेंथ ज्यादा बड़ी नहीं थी, मतलब आप देखोगे छोटे छोटे दो पैराग्राफ, आप यदि पहला पैसेज पढ़ोगे इंग्लिश का, इट इज राइट नाउ ऑन द स्क्रीन, तो आप इसको कर सकते हो, बहुत ज़्यादा फाइट नहीं पड़ेगा आपको उसमें। इसमें एक ऐसी इकोनॉमी के बारे में बात की हुई है बेसिकली जो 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 कुछ समय तक चलेगा, और रेगुलर इकोनॉमी में जो कॉन्ट्रीब्यूटिंग यू नो फैक्टर्स होते हैं वो चेंज होते रहते, उसको लेकर गिग इकोनॉमी के ऊपर बात की है अल्टीमेटली। तो मुझे नहीं लगता कि बच्चों को इसमें दिक्कत आई होगी, बिकॉज इट्स अ वेरी स्मॉल पैसेज, वुड नॉट टेक टू मच ऑफ टाइम। आगे बढ़ोगे तो आपको धीरे धीरे पता चलेगा कि इंग्लिश का सेक्शन ज़्यादा टफ नहीं था, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा इस बात से तैयार थे कि हमें इंग्लिश में पूरा का पूरा पैसेज बेस्ड ही क्वेश्चंस करना था। सो पीपल वर वेरी प्रिपेयर्ड फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, मेंटली दे वर एब्सोल्युटली प्रिपेयर्ड कि हमें तो पैसेज ही करना है, तो एज सच बच्चों को इसमें ज़्यादा तकलीफ नहीं आई होगी, और ऑप्शंस भी जो ऐसे थे जो बहुत ज़्यादा क्लोज नहीं थे। सो आप यदि मेथड ऑफ नेगेशन यूज करके यदि आप आंसर्स निकालना चाहोगे तो आई बिलीव दैट यू आर एबल टू डू दैट, दैट मीन्स
आप एक्सक्लूसिविटी प्रिंसिपल लगा करके कई सवालों को आप एक्सेस कर सकते थे। तो इस लिहाज से somebody who has prepared the whole session for CLAT 2021, तो उसके लिए इंग्लिश वाला सेक्शन तो ज्यादा टफ नहीं था। आप देख सकते हो इनफैक्ट एवरी क्वेश्चन, द एक्सप्रेशन सिम्बायोटिक रिलेशनशिप एज यूज इन द पैसेज मीन्स वॉट, तो बहुत ज्यादा डीपली आपसे नहीं पूछा है। अच्छा, मजे की बात क्या है कि इंग्लिश में भी, लॉजिक में भी इनफैक्ट, और लीगल में भी, अपन मैथ्स को थोड़ा सा छोड़ देते हैं, है ना, मैथ्स को थोड़ा सा छोड़ देते हैं, इंग्लिश में, जीके में और लॉजिकल रीजनिंग में, इन तीनों सेक्शन में फिर से कोविड से रिलेटेड यानी कोविड के रेफरेंस में सवाल पूछे गए। मतलब आप कह सकते हो कि इस पूरे पेपर में ना 30 क्वेश्चंस वेयर मेड कीपिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ कोविड-19 एज द सेंट्रल आइडिया। मतलब 20% ऑफ दिस पेपर वॉज कंपोज ऑफ कोविड-19 वंस अगेन। लास्ट ईयर इन 2020 क्लैट पेपर वॉज अगेन फुल ऑफ कोविड, लेफ्ट एंड राइट इट वॉज कोविड। इस साल भी 20% ऑफ द पेपर, एक पैसेज इंग्लिश का, 3 पैसेज लॉजिक के और 1 पैसेज जीके में फिर से कोविड आया है, राइट। तो टोटल करीब करीब आप देखोगे अब 20-30 क्वेश्चंस के आसपास पूरा का पूरा कोविड में पूछा गया, विच आई बिलीव दैट द सेंट्रल आइडिया वॉज कोविड। तो करीब 20% ऑफ द क्वेश्चंस इन द होल पेपर वेर आस्क्ड विद रेफरेंस टू कोविड। सो एनीबॉडी हु इज लुकिंग इनटू दिस सिचुएशन, बिकॉज यू आर इनटू दिस पर्टिकुलर सिचुएशन, यू आर अ पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर सिचुएशन, द पेंडेमिक फॉर द लास्ट 1.5 ईयर कह सकता हूं मैं, तो मेरे ख्याल से इस 30 सवालों में बहुत ज्यादा आपको तकलीफ नहीं आई होगी। बिकॉज ऑफ दैट पेपर का जो लेवल था इस साल वो काफी ईजी था, लास्ट ईयर के मुकाबले काफी ईजी था। तो यदि आप देखोगे तो आपको ये पता चलेगा, इफ़ यू गेट इन टू द एनालिसिस ऑफ द पेपर तो आपको बड़े आराम से पता चलेगा कि पेपर ज़्यादा टफ नहीं था। तो ये कुछ आपके सामने मैं रिवील कर रहा हूँ सेक्शन वाइज सेक्शन। तो ये देख सकते हो, ये कोविड-19 को लेकर ये एक सवाल आपके सामने, एक पैसेज पूरा का पूरा इंग्लिश पे, इंग्लिश के ऊपर था, ओके। अब उसमें जो भी बातें पूछी गई हो, बट सेंट्रल आइडिया वॉज कोविड एंड दैट इज द रीजन कि कट ऑफ इस साल डेफिनेटली थोड़ा सा ऊपर जाएगा कंपेयर टू लास्ट ईयर। तो इंग्लिश यदि किसी ने अच्छे से तैयार किया है, फुल टाइम यदि आपने इंग्लिश को पढ़ा है, तो मेरे को नहीं लगता है कि उसको दिक्कत आई होगी इंग्लिश वाले सेक्शन में, ठीक है ना। ये 30 सवाल आपके इंग्लिश के होते हैं, बट इंग्लिश वॉज एब्सोल्युटली स्टैंडर्ड इस पूरे पेपर के अंदर। इनफैक्ट यदि मैं 5 सेक्शंस को कैलकुलेट करूँ तो इंग्लिश वाला सेक्शन सबसे ज़्यादा स्टैंडर्ड सेक्शन था। So the most standard section, if you ask me, would be the English section. Current affairs वाला section, मतलब ऐसा लग रहा था कि direct कहीं से सवाल उठाए गए हैं और छोटे छोटे सवाल बनाए गए हैं। मतलब इस सवाल के अंदर सारा कुछ factual based था, कुछ भी critical thought नहीं था, कुछ भी strong weekend जैसी बहुत ज़्यादा भारी चीज़ इसमें पूछी नहीं गई। तो normal देखिए, पहला सवाल उठाते से आपको फिर से COVID से related चीज़ें पूछी जाएंगे, कौन इसमें क्या क्या चीज़ें पूछी गई हैं, द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर। मतलब ये सवाल क्लैट में पूछना मुझे नहीं लगता है इज अप्रोप्रिएट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, क्योंकि आप खुद कह रहे हो कि हम क्रिटिकल रीजनिंग बेस्ड सवाल देंगे। बिकॉज समबडी व्हेन ही एंटर्स और समवन व्हेन शी एंटर्स इनटू द कॉलेज, द पर्सन हैज टू डील विद लॉट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, सो यू नीड टू नो एज टू हाउ ए डॉक्यूमेंट इज टू बी केयरफुली रेड, एंड बेस्ड ऑन दैट यू नीड टू अप्लाई योर क्रिटिकल स्किल्स टू हैव एन एनालिसिस ऑफ दैट। अभी डायरेक्ट सवाल, अभी इमरजेंसी फंड कितना मिला, I don't think that these are the relevant question for the exam. ये एक सवाल क्यों डाले गए मुझे समझ में नहीं आया, I don't find any reason of putting such kind of questions. ठीक है ना, तो आप देख सकते हो उसमें ये ना जाने, मेरे ख्याल से ये कोवैक्सीन इंडिया इंडिजीनियस कोविड-19 वैक्सीन डेवलप्ड बाय विच, ये सभी को पता होगा। तो इतना डीपली कुछ नहीं पूछा, ऊपर सतह से सवाल उठा करके पूछ लिए गए, गांधी पीस प्राइज इज अवार्डेड फॉर वॉट। अब ये बहुत ही नॉर्मल, अब गांधी पीस प्राइज से आप कितने बार पूछोगे यार, एक ही सवाल, दो सवाल पूछ ले। ऐसा लग रहा था कि बहुत जल्दबाजी में जीके का पेपर बनाया, सबबडी जिसने इस पेपर को बनाया है उसने बहुत जल्दबाजी में पेपर को बनाया। मतलब एक ही टॉपिक पर दो सवाल, एक ही चीज पर दो सवाल, जहां पर आपके पास बहुत कम दायरा होता है, इनफैक्ट आपके पास बहुत सारी चीजें पूछने के लिए आपने पूछा नहीं इसमें। अब जैसे
शेख मुजीबुर रहमान वॉज असैसिनेटेड इन वन, ये इंडियन कॉन्टेक्स में क्या इंपॉर्टेंस रखना मुझे समझ में नहीं आया, और आपने क्यों पूछा मुझे नहीं पता, और फिर शेख मुजीबुर रहमान सर्वड एज द फर्स्ट डैश ऑफ बांग्लादेश, आप क्या पूछ रहे हो, ये पूरा का पूरा सवाल है ना विकीपीडिया से लेकर के सवाल को उठा करके डायरेक्ट बना दिया ऐसा लग रहा है, पूरा का पूरा इसमें कोई रेलेवेंस नहीं था इस तरह के सवाल को पेपर में डालने का, विच आई डोंट फाइंड एनी रीजन। तो ये यकीनन इस तरह के जो सवाल है ना क्वेश्चन नंबर ये 40 आपके सामने, तो यदि आपको पता है तो आप कर लोगे, यदि आपको सही में नहीं पता है तो यू वॉन्ट बी एबल टू पिकअप योर लॉजिक एंड कैन से व्हाट इज द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। तो इस तरह से बहुत सारे सवाल थे जिनका कोई वैल्यू नहीं था पेपर में, जैसे वर्ल्ड वाटर डे इज ऑब्जर्व्ड, आप डेट से रिलेटेड कितने सवाल पूछोगे, इस पेपर में दो सवाल डेट से रिलेटेड और उन्हीं एस्पेक्ट में दोनों के थीम्स पूछ लिए गए, जैसे वर्ल्ड वाटर डे कब सेलिब्रेट होता है, द थीम ऑफ वर्ल्ड वाटर डे ऑफ 2021, आई डोंट फाइंड एनी रेलेवेंस ऑफ दिस काइंड ऑफ क्वेश्चंस, ऐसा लग रहा सतह से किसी साइट से उठा करके सवाल को आपने कॉपी करके ले लिया है, बिलीव दिस काइंड ऑफ क्वेश्चंस आई डोंट फील दैट वुड बी ए पार्ट ऑफ क्लाट, ऐसा होना चाहिए, बट देन जीकेएसजे के आप क्वेश्चन नहीं कर सकते हो। तो जितनी बड़ी बड़ी हमने लास्ट ईयर बातें सुनी थी क्लाट कंसोर्टियम की तरफ से, बड़े बड़े लोग आकर कह रहे थे पेपर ऐसा बनाएंगे वैसा बनाएंगे, इस साल वैसा कुछ देखने को नहीं मिला। अब आप उठा करके कोई भी इसमें आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा, जैसे ये एक अगला एक पैसेज देखिए, इसमें उन्होंने डायरेक्ट पूछ लिया द वर्ल्ड वेटलैंड डे सेलिब्रेटेड है, वेटलैंड इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, पर उसके रेलेवेंस से आप कुछ और सवाल पूछ सकते थे, अभी वर्ल्ड वेटलैंड डे सेलिब्रेटेड ऑन और उसका थीम क्या है, और वर्ल्ड लार्जेस्ट मैनग्रुव कहां पर है, मतलब एक ही पर्टिकुलर पॉइंट पे बिना रीजनिंग बेस्ड सवाल डायरेक्ट फैक्ट बेसिस पर आपने इतने सारे पूछ लिए, जो इस पर्टिकुलर सेक्शन का जो वैल्यू है ना, इनफैक्ट इस सेक्शन के ग्रेविटी को, इसकी अंडरस्टैंडिंग को मतलब बहुत डिमीन करती इस तरह के सवाल को, बट यू नो दैट एग्जाम इज एन एग्जाम, आप कुछ कर नहीं सकते, बट नॉर्मल से सवाल पूछे गए चाबार पोर्ट के बारे में चीज़ें पूछी गई, तो आई डोंट थिंक दैट दीज आर टू इनसाइट, है ना, एक नहीं दो नहीं तीन तीन सवाल पूछे गए, विच आई बिलीव दैट समबडी हु नोज द आंसर वुड बी एबल टू सॉल्व इट। तो इसीलिए इस लिहाज से जो सवाल है वो बहुत ईजी था, तो करंट अफेयर्स वर एब्सोल्युटली ईजी, यदि आप साल भर पढ़ते हो तो यू नो दैट इनफैक्ट आप अपना 50% टाइम करंट अफेयर्स को देते हो, तो somebody who's putting 50% ऑफ टाइम ऑन करंट अफेयर्स, इस तरह के सवाल यदि आपके सामने आए होंगे तो आई एम 100% श्योर यू मस्ट हैव सॉल्व्ड ऑल ऑफ देम, इसमें कोई बहुत भारी भरकम सा मारामारी मुझे दिखा नहीं। ओके, द वायलेंट इंसिडेंट लीडिंग टू डेथ ऑफ सोल्जर्स टुक प्लेस एट विच पेट्रोल पॉइंट 13, 14, 15, 16, मतलब अभी द लेंथ ऑफ द एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल का कितना है इंडिया चाइना बॉर्डर का, अब ये सवाल जिस तरीके से आप डिक्लेयर करते हो इट वुड बी अ कंप्लीट क्रिटिकल टाइप ऑफ पेपर, वुड बी एनालाइजिंग योर आइडिया ऑफ थॉट टुवर्ड्स अंडरस्टैंडिंग द ग्रेविटी ऑफ द इंसिडेंट्स, ट्राइंग टू कीप योर वैल्यू, ट्राइंग टू की पुट अ वैल्यू ऑन द सर्कमस्टेंसेज ऑफ द क्वेश्चन, ऐसा कुछ दिखा नहीं इसमें, तो बहुत ज़्यादा इसमें हालांकि वी हैव कवर्ड ईच एंड एवरीथिंग, आई एम नॉट सेइंग दैट इस तरह का सवाल जो है वो होना नहीं चाहिए, बट हमारे एग्जाम के लिहाज से यदि मैं बात करूं तो दिस क्वेश्चंस हार्डली प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल बिकॉज वी टॉक अबाउट क्रिटिकल थॉट, तो क्रिटिकल थॉट प्रोसेस में करंट अफेयर्स का पार्ट बहुत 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 ईजी था, ये ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन अडॉप्टेड बाय द यूनाइटेड नेशन ऑन विच ऑफ द फॉलोइंग डेट्स, तो ये बहुत सिंपल नॉर्मल सवाल है, मुझे नहीं लगता है कि इस तरह के सवाल के लिए बहुत ज़्यादा आपको डीप वाला नॉलेज आपको यूज़ करना पड़ा होगा, बट आई एम 100% श्योर क्योंकि जिस लेवल में आपने पढ़ा होगा उसके हिसाब से ये क्वेश्चंस आपको बहुत ही आसान लगे होंगे। ठीक है, तो कुल मिलाकर यदि मैं आपसे पूछूं, आपको बताऊं कि लीगल रीजनिंग का सेक्शन कैसा था, इट वॉज एब्सोल्युटली ईजी, इट वॉज नॉट टफ, इट वॉज नॉट मॉडरेट, इट वॉज ईजी, बिल्कुल ईजी सेक्शन था, इसमें बहुत ज़्यादा मारामारी नहीं थी आपके लिए, राइट। तो इंग्लिश का सेक्शन स्टैंडर्ड सेक्शन था, परफेक्ट सेक्शन था, जीके काफ़ी हद तक इजी हो गया जो इस पेपर को बहुत इजी बना देता है। तो इफ़ आई डू द सम टोटल ऑफ द फर्स्ट सेक्शन एंड द सेकंड सेक्शन दैट इज इंग्लिश एंड करंट अफेयर्स आई मीन द जीके पार्ट पुट टुगेदर इट्स ए वेरी इजी सेक्शन। आप देखिए लीगल रीजनिंग, लीगल रीजनिंग अल्टीमेटली आपको पता है कि लीगल रीजनिंग लास्ट ईयर कैसे आया था, इट वॉज एंटायरली डिफरेंट देन वॉट केम दिस ईयर,
कहने को तो ये पैसेज बेस्ड है लेकिन सारे लीगल प्रिंसिपल्स आपने इसके अंदर दे दिए। तो मोर और लेस यदि मैं इसको देखूं तो दिस इज सिमिलर टू दैट ऑफ व्हाट वी हैड डन इन द पास्ट ईयर्स बिफोर 2020 तो 2019 18 17 16 इसी प्रकार का ही होता था। कई बार आपके पास मल्टीपल प्रिंसिपल बेस्ड क्वेश्चंस होते थे सो यू हैव टू लुक अप आफ्टर दोज principles and based on that you are supposed to find out the answers of a particular question that has certain facts involved in it. तो ये भी कुछ ऐसे ही हो गया but ये बिल्कुल वैसा नहीं था जैसे कि last year था कि questions के अंदर passage के अंदर ही आपका answer छिपा होगा। जैसे कहते थे ना passage के अंदर सब कुछ छिपा होगा, बस आपको देखने आपको मिल जाएगा, थोड़ा सा critical thought होगा उसके अंदर। ऐसा कुछ नहीं था, इस बार बिल्कुल पुराने pattern पर ही सवाल पूछे गए। बट हाँ, जैसे ये दे दिए, मिस्टर वाई सन ऑफ मिस्टर एक्स मेड ए representation before ABC government company on January 4, 2018 and he should be given appointment on compassionate ground as his father had died during his employment in the company in 2000. Consider the given facts and decide whether Mr. Y is entitled to get a compassionate appointment. In fact, compassionate appointment के ऊपर हमने एक पूरा का पूरा legal passage किया है। तो ये बहुत ज़्यादा tough नहीं था, ये बिल्कुल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस थे, बहुत इजी था क्योंकि लीगल में भी सारे स्टूडेंट्स मैक्सिमम टाइम लगाते हैं क्योंकि उनको लगता है कि ये एक ऐसा सेक्शन है जो हमारा अच्छा होना ही चाहिए क्योंकि ये हमको स्कोर दिलाता है। तो यदि मेरे को स्कोर दिला रहा है कोई पर्टिकुलर सेक्शन तो उसमें हम टाइम क्यों नहीं लगाए। तो कोई पर्टिकुलर सेक्शन यदि आपको लगता है कि वो बहुत अच्छा है आपका तो आप उसको बेहतर बनाने की कोशिश करते हो, बेहतरीन बनाने की कोशिश करते हो आई मस्ट से। And keeping that in mind, I would definitely say that legal reasoning में किसी भी student को across the country बिल्कुल भी problem नहीं आई होगी। तो ultimately ये section यदि मैं आपसे पूछूँ, in fact बताऊँ तो ये tough नहीं था, ये easy section था और बहुत बहुत बच्चे को पता है कि हमारे paper में concept of contract law, tort law और आईपीसी के तहत ही सवाल पूछे जाते हैं। तो इफ समबडी हैज कवर्ड मेजर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ऑफ दिस थ्री डिफरेंट यू नो एस्पेक्ट ऑफ लीगल रीजनिंग उनके लिए ये बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं था। और करीब करीब 10 से 15 सवाल पूरे कॉन्ट्रैक्ट से आए हैं। इस बार पेपर में कॉन्ट्रैक्ट को फोकस करके कुछ अच्छे क्वेश्चन बनाए गए हैं। वॉलंटरी नॉन फिट इंजुरी, ये सब अपने पढ़ा है आपने, इसमें कोई बहुत ऐसी चीज़ नहीं आई जिसको देखकर आपको लगेगा कि यार मैंने तो नहीं पढ़ा, मेरे को बना नहीं है। इतना आपको रटा गया होगा कि इस तरह के सवाल आपको करने में जरा सी भी तकलीफ नहीं आई होगी। आई एम 100% श्योर कि ऐसा कुछ नहीं हुआ होगा। मैरिट से रिलेटेड, तो मैरिट से रिलेटेड भी हमने बहुत बढ़िया सा पैसेज किया था, हिंदू मैरिज एक्ट ऑफ 1955। इनफैक्ट हमारे मॉक में भी था, इनफैक्ट हमारे यूट्यूब सेशन में भी हमने कई सारे किए। तो ये बहुत नॉर्मल सी चीज़ है, मतलब ऐसा लगता है कि जो हम पढ़ाते हैं, इनफैक्ट इंस्टीट्यूशन में कोचिंग में जो चीज़ पढ़ाई जाती है तो वहाँ पर बैठे लोग भी कोई नया नहीं सोचते, कोई ऐसा कोई मतलब आउट ऑफ द बॉक्स जाकर कोई चीज़ लेकर नहीं आते, यही चीज़ उठा करके लाते हैं। जो चीज़ हम बनाते हैं, जो चीज़ हम कर रहे हैं, दे यूज टू पिक अप द सेम थिंग फ्रॉम द सेम बुक और फ्रॉम द सेम कॉन्सेप्ट। तो इसमें कोई नया चीज़ कंसोर्टियम ने डाला नहीं है, बनाया नहीं है, इसमें कुछ ऐसा कोई बेहतरीन चीज़ देखने को नहीं मिली, कोई नई चीज़ देखने को नहीं मिली। इट इज़ सिमिलर टू दैट ऑफ व्हाट वी यूज टू डू इन द क्लासरूम प्रोग्राम्स, एकदम रिपीटेटिव लगा, कोई ऐसा फाइन ट्यून करके कोई नया चीज़ लेकर आया ऐसा कुछ नहीं था। सो आई बिलीव कि सारे बच्चों को लीगल का सेक्शन भी इजी लगा होगा। ये बहुत अच्छी बात है कि हमारे फेवर में चीज़ें आई हैं। और ये रेस्ट जुडिकाटा के ऊपर सवाल आया है तो आप यदि पढ़ोगे इसमें तो आपको समझ में आई जाएगा। अब यह बोल रहा है रेस्ट जुडिकाटा एप्लीकेबल टू आर्टिकल 32 के बारे में भी बात कर रहा है, सिविल कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर के बारे में भी बात कर रहा है, तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसके अंदर क्या क्या बातें हो रही होंगी। पर मुझे लगता है कि इस तरह के सवाल, ये डायरेक्ट देखो ना तो लीगल रीजनिंग है, बेसिकली इट इज़ जस्ट अ स्मॉल नॉलेज ऑफ लीगल साइंस मैं कह सकता हूँ। ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू आर एबल टू कैटर सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस, है ना। तो कुल मिला करके ये कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर, एग्रीमेंट के ऊपर पूरा का पूरा आपके सामने ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ऑफ 1872 के अंदर कॉन्ट्रवेंट सेक्शन ऑफ 28 ऑफ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ऑफ 1872 के ऊपर सवाल पूछा गया। तो इस तरह के सारी चीज़ें हम कर चुके हैं। आई डोंट फाइंड एनी रीजन दैट एनीबडी कुड से कि सर पेपर हमारा बहुत डिफिकल्ट हो गया, तो ऐसा मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई बोलेगा। देखो फिर से कॉन्ट्रैक्ट आ गया, तो इस बार कॉन्ट्रैक्ट को सेंट्रल आइडिया लेकर के काफ़ी
फोकस किया गया है. दिस इज़ अ वेरी ग्रेट थिंग इन टर्म्स ऑफ है ना स्टूडेंट्स, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम स्टूडेंट्स डू प्रिपेयर फॉर कॉन्ट्रैक्ट टॉट. क्राइम के ऊपर इस बार थोड़ा सा कम पूछा गया, इनफैक्ट लॉ ऑफ क्राइम्स के ऊपर थोड़ा कम पूछा गया. तो ओवरऑल यदि आप लीगल रीजनिंग का सेक्शन बोलोगे तो मैं ये नहीं बोलूंगा कि बहुत ईजी था, मैं ये नहीं बोलूंगा बहुत टफ था, मैं ये बोलूंगा ईजी टू मॉडरेट था. यदि आपने ठीक से सवाल को, कॉन्सेप्ट को, सेंट्रल थीम को पढ़ा है तो आपको इस पर्टिकुलर पेपर को करने में ज़्यादा तकलीफ तो नहीं आई होगी, इस सेक्शन को करने में तकलीफ नहीं आई होगी. तो अभी तक तीन सेक्शन जो हमने देखे उसमें ऐसा कुछ नहीं था जो आपको बॉदर करता पेपर में. और यदि आपने इसी पैटर्न पे पेपर को किया होगा, जैसे यदि आपने पहले जीके किया होगा एग्जाम में, तो मैं ये मान के चलता हूं कि जीके का सेक्शन करने के बाद आपका कॉन्फिडेंस आज अपने आप बूस्ट हुआ होगा. अब कॉन्फिडेंस जब बूस्ट होता है तो अल्टीमेटली नंबर ऑफ अटेम्प्ट भी बढ़ते हैं. तो आज के पेपर में यदि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ होगा तो आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट यूजुअली आपके मॉक टेस्ट पेपर्स में आप जो अटेम्प्ट करते हो उसके कंपैरेटिवली ज्यादा आना चाहिए, ज्यादा अटेम्प्ट होना चाहिए. मे बी आफ्टर डूइंग द जीके सेक्शन इफ यू हैव स्टार्टेड विथ लीगल रीजनिंग, स्टिल आई वुड से दैट यू वुड बी एबल टू मैनेज दोज 35 to 40 क्वेश्चंस. मतलब अराउंड 50% ऑफ द पेपर यू मस्ट हैव मैनेज्ड विदाउट एनी हैसल्स एंड बाय दैट टाइम योर एंजाइटी मस्ट हैव कोलैप्स्ड. You would be at a very high pitch of your energy level. Your potential was absolutely, you know, charged. You are able to pick up any question by that moment of time. And you are undoubtedly very confident that I'm going to clear these exams. So, those section ke baad aapko ye idea hua hoga. Uske baad English section karne ke baad, there was no looking back in such kind of paper. Ab aage badhte hain to dekhiye isme logical reasoning mein, you can't believe there were 4 questions, in fact 4 logical reasoning that was absolutely based on COVID. कुल मिलाकर के बोलना ये चाहता हूं कि logical reasoning जो usually हम expect करते हैं कि काफी tough होगा, बहुत सारा critical analysis होगी, I have to think lot of things with my critical bending of mind, only then I'll be able to cater such kind of questions, ऐसा इस बार नहीं था. तो ये वाला section भी आपका easy था इस बार. ये पहला वाला पूरा का पूरा COVID-19 के ऊपर, आप देख सकते हो कोविड ही कोविड भरा हुआ था लॉजिकल रीजनिंग में. हाँ, रीडिंग एलिमेंट आप कह सकते हो कि सर थोड़ा सा ज्यादा है, क्योंकि जब आप पढ़ते हो बेसिकली तो आपको समझ में आ जाता है कि हाँ यार, दो ऑप्शंस के यदि रिलेशनशिप्स बड़े क्लोज है, उनके बीच में यदि डिफरेंस बहुत कम है, तो इट विल रियली टेक सम टाइम टू फाइंड आउट द बेस्ट आंसर. और एग्जामिनर ने भी बहुत स्मूथली ऑप्शंस को डिफरेंशिएट किया है, तो ज़्यादा तकलीफ नहीं होनी चाहिए थी आपको ढूंढने में. देखो सेकंड वाला फिर से आपका कोविड के ऊपर आ गया. तो दिस वे देर वर अराउंड आर 4 पैसेजेस जो कि कोविड ही कोविड के ऊपर आया है. तो जिन्होंने लॉजिकल रीजनिंग पर अपना एम्फसाइज किया होगा उनको डेफिनेटली इसमें बोनस पॉइंट्स मिलेंगे अनडाउटेबली. ये थोड़ा सा डिफरेंट है ना. उसके बाद आप आगे बढ़ोगे तो अगेन You will see that फिर से कोविड को लेकर सारी बातें हैं इसमें, है ना, स्कूलिंग को लेकर और कोविड से रिलेटेड. तो ये भी मोर और लेस थीम ऑफ द पेपर वॉज एब्सोल्युटली बेस्ड ऑन कोविड. तो फिर आप देख सकते हो कि इसमें फिर से कोविड ही कोविड आ गया. ये थोड़ा सा फिर से डिफरेंट, और इन दिस वे द पेपर वॉज रियली नॉट वेरी टफ. और ये देखिए चौथा पैसेज, फिर से आपके पास कोविड आ गया. तो अल्टीमेटली लॉजिकल रीजनिंग में ऐसा लग रहा था कि इन्होंने ना कोई ऐसा पर्टिकुलर साइट पर गए होंगे, वहाँ कोविड ही कोविड मिला होगा, और उन्होंने 1, 2, 3, 4 पैसेजेस डायरेक्ट उठा लिए, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया, और बस पेपर जो है वो एक ही बार में बैठ करके बंदे ने बना दिया. तो बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया. स्पोर्ट्स से जीके में आपने देखा, स्पोर्ट्स के इतने सारे इवेंट हुए, एक भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड सवाल नहीं आया. मतलब बहुत सारे सवाल बन सकते थे जो कि कमेटी से रिलेटेड, स्कीम से रिलेटेड बन सकते थे. इतने बेहतरीन हमारे इस बार जीके में कवरेज हुआ है, लेकिन उसमें सवाल नहीं पूछा. तो मतलब थोड़े से ऐसे सवाल पूछे जो ऐसा लगा कि यार वो पेपर के साथ मैच नहीं करता है. तो लॉजिकल रीजनिंग तो बिल्कुल एब्सोल्युटली अनमैच्ड है. सारे के सारे क्वेश्चन जो है कोविड सेंटर्ड हो गए हैं, और इसमें यदि आप टोटल करोगे तो 30 में से 20 क्वेश्चन कोविड को सेंट्रल मान करके पूछा गया. तो 4 पैसेज इसमें आए हैं, 1 जीके में और 1 इंग्लिश में, टोटल 6 पैसेज. 6×5=30, 30/50, 1/5, 20% पेपर पूरा का पूरा कोविड पे था. दैट रियली मेक्स ए लॉट ऑफ डिफरेंस इन द लेवल ऑफ पेपर, अल्टीमेटली पेपर को इजी बना देता है.
अभी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में लिखा कोविड है, पर इसके अंदर देखो बहुत नॉर्मल सवाल है। आप यदि इस पूरे क्वेश्चन को देखोगे ना, ये बहुत ही नॉर्मल सवाल है यार। डेटा देखना है, रेशियो निकालना है, डेटा देखना है, रेशियो निकालना है। इसमें कुछ नहीं था यार, कुछ भी नहीं था। मैथमेटिक्स वॉज एब्सोल्युटली ए बोनस। दिस इज द बोनस। और आप में से जितनों ने किया है, दे आर डेफिनेटली गोइंग टू गेट लॉट ऑफ रिवार्ड फॉर चूजिंग दिस पर्टिकुलर सेक्शन। तो कुल मिलाकर के इन सम टोटल द पेपर वॉज इजी, द पेपर वॉज नॉट टफ, द पेपर वॉज नॉट मॉडरेट इवन, द पेपर वॉज इजी। तो इस पेपर में, बेहतरीन पेपर में आपका अटेम्प्ट तकरीबन 110 तो होना चाहिए था। तो 110 के अटेम्प्ट में ये पेपर सॉल्व होना चाहिए था। इनफैक्ट यदि आपको नेशनल लॉ स्कूल में सेलेक्ट होना है तो इस पेपर में 110 के अटेम्प्ट के साथ आपको पेपर को करना चाहिए था, मिनिमम 110। मतलब 107 108 भी चलेगा, बट 110 वुड बी ए वेरी सेफ अटेम्प्ट फॉर एनीबडी टू राइट दिस पेपर। क्योंकि पेपर टफ नहीं था, पेपर मॉडरेट भी नहीं था, पेपर वॉज इजी। हम उन बच्चों के रिस्पेक्ट में बात करते हैं जिन्होंने वाकई पढ़ाई करके पेपर लिखा है। दिस पर्टिकुलर पेपर या दिस पर्टिकुलर एनालिसिस इज नॉट एक्चुअली बीन गिवन टू ऑल ऑफ यू, कीपिंग दोज स्टूडेंट्स इन माइंड who have not studied anything for this examination. Assuming this fact that all the people who have prepared for this exam, that is CLAT 2021, keeping those students in mind, I am giving this statement that the paper was easy. बहुत easy में मैं बोल सकता हूँ, लेकिन बहुत easy मैं इसलिए नहीं बोलूँगा क्योंकि बहुत सारे questions factual based है। और पिछले साल के paper का model देखने के बाद सबको बार बार यही लगता था कि सर we need not to study too much for the exam, we need not to gather too much of information for the exam, because sir paper would be absolutely based on your logical bend of mind. How do you use your mind and the understanding of a particular subject, you know, to clarify that this would be the right answer based on this particular assumption, based on this deductive logic, this particular answer would definitely going to suit this particular question. Is mentality ke sath zyadatar bachcho ne paper likha hai, तो फैक्चुअल कवरेज भी थोड़ा सा कम हुआ है। तो इसलिए मैं ये नहीं बोलूंगा कि पेपर बहुत इजी था, बट फ्रैंकली स्पीकिंग पेपर वाज नॉट टफ, पेपर वाज नॉट मॉडरेट, पेपर वाज इजी। यदि आप अटेम्प्ट पे देखोगे तो ज्यादातर लोगों ने इसी प्रकार अटेम्प्ट किया, 108 110 112 108 110 112। मतलब समबडी हु हैड कीनली सॉल्व द पेपर इन द एग्जामिनेशन हॉल मस्ट हैव सॉल्व 108 क्वेश्चन, 110 क्वेश्चन, 111 क्वेश्चन, लाइक दैट। इसका कतई ये मतलब भी नहीं निकाला जाना चाहिए कि सर जिसने 95 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए क्या वो कंपटीशन से बिल्कुल बाहर हो गया, ऐसा भी नहीं है। नाउ इट डिपेंड्स अपॉन योर एक्यूरेसी। यदि आप किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को मार्क कर रहे हो तो उसमें आपकी एक्यूरेसी क्या है, तो आपकी एक्यूरेसी भी बहुत इसमें मैटर करेगा कि आपका एक्यूरेसी कितना है। तो मैं बोलूंगा कि 110 के अटेम्प्ट पर ये पेपर काफी सेफ रहेगा आपके लिए, प्रोवाइडेड दैट यू हैव प्रिपेयर्ड एंड प्रोवाइडेड दैट those 110 questions that you have marked in the paper, you have marked it with all that mind, all that wisdom that you have accumulated over a period of time. अब यदि आप पूछोगे कि सर ऑल इंडिया फर्स्ट रैंकर का स्कोर क्या जाएगा, मेरे ख्याल से इस पेपर में तकरीबन 128 के आसपास ऑल इंडिया रैंकर का स्कोर जाना चाहिए, 128 127, समथिंग लाइक दैट। इनफैक्ट 125 प्लस वुड बी somebody who would top in the country and would become the rank one. एंड उसका स्कोर तकरीबन 125 और 130 के बीच में, इनफैक्ट 130 तक भी जा सकता है, कीपिंग द आइडिया ऑफ पेपर इन माइंड। सी यू नीड टू अंडरस्टैंड, इवन 70,000 पीपल आर राइटिंग दिस एग्जाम्स, दिस पर्टिकुलर एग्जाम, यू विल ऑलवेज फाइंड दैट 1% ऑफ द पीपल हु आर बियॉन्ड दैट एक्सेप्शन, एंड फॉर देम टू स्कोर 125 इन दिस पेपर इज नॉट ए बिग डील। सो 125 to 130 वुड बी somebody who is going to top in the country would score. तो 130-131 भी इस पेपर में कोई बंदा ला सकता है और ऑल इंडिया रैंकर बन सकता है। यदि मैं बैंगलोर के कट ऑफ के बारे में बात करूं तो इट विल क्लोज डाउन बिटवीन 100 and 105, 100 और 150 के बीच में बैंगलोर क्लोज होगा, मतलब 100 के ऊपर जाएगा बैंगलोर क्लोज होने के लिए, मतलब 100 to 105। मतलब यदि आप मेरे को पूछोगे कि सर वॉट वुड बी दी कट ऑफ फॉर बैंगलोर, तो मेरे ख्याल से 100 और 105 के बीच में बैंगलोर का कट ऑफ जाना चाहिए, क्योंकि बैंगलोर में
जाने के लिए आपको एक टॉप लाइन का स्कोर लेना पड़ता है और उसके लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि आपका पेपर काफ़ी अच्छा जाना चाहिए. सो इन दिस पर्टिकुलर पेपर आई वुड डेफिनेटली से कि 100 to 105 वुड बी दी कट ऑफ स्कोर, मतलब 100 के ऊपर ही बैंगलोर का कट ऑफ रहेगा, विच आई कैन से. और बैंगलोर को हटा करके बाकी के जो टॉप 6 कॉलेज है, देखो बैंगलोर और हैदराबाद में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है. इफ़ यू लुक एट बैंगलोर एंड हैदराबाद, देर इज मतलब मैं आपसे बोलूँगा देर इज हार्डली 6 to 7 मार्क्स, क्योंकि ये 200 का पेपर नहीं है ना. 200 का पेपर होता तो पेपर वुड हैव गॉन विथ लिटिल डाइवर्ज, विथ लिटिल डाइवर्जेंस, द स्कोर मस्ट हैव गॉन लिटिल डाइवर्टेड, तो थोड़ा गैप बढ़ जाता है. बट सिंस वी आर गोइंग टू कन्वर्ज ए स्कोर फॉर हैदराबाद, तो बैंगलोर और हैदराबाद के बीच में तकरीबन 6 से 7 नंबर का डिफरेंस आएगा, इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा. तो कीपिंग दैट इन माइंड आई वुड डेफिनेटली से कि 95 के आसपास, 94-95 के आसपास आपका हैदराबाद होना चाहिए. और 90 से लेकर इनफैक्ट 88 में बोलूँगा द 88 वुड बी द राइट स्कोर टू कोट एट दिस पॉइंट. 88 इनफैक्ट 87, 88, 89, 90, 91 ये वाला स्कोर आपके टॉप बाकी के कॉलेजेस, मतलब बैंगलोर हैदराबाद छोड़ करके मुंबई, देन गांधीनगर, भोपाल, जोधपुर एंड कोलकाता, ये 5 कॉलेज का जो स्कोर है मेरे हिसाब से इट वुड बी समवेयर बिटवीन 87, 88 टू 90, 94, इसके बीच में ये आकर के रुकेगा. एंड देन बाकी फिर बाकी सारे कॉलेजेस का जो स्कोर है वो नीचे जाएगा. और मुझे लगता है कि लास्ट कॉलेज इनफैक्ट इन द ब्रैकेट ऑफ द रेस्ट ऑफ द एनएलयूज जितना बच जाता है, इफ़ आई कीप द टॉप 7 आउट, इनफैक्ट बैंगलोर, हैदराबाद, कोलकाता, जोधपुर, भोपाल, गांधीनगर एंड मुंबई, क्योंकि मुंबई भी काफ़ी ऊपर जाता है. मुंबई में और गांधीनगर में मात्र 1 से 1.5 नंबर, इनफैक्ट 2 नंबर का डिफरेंस होता है, तो यू कैन अंडरस्टैंड, क्योंकि मुंबई में जनरल कैटेगरी की सीट्स भी बहुत ज़्यादा नहीं है. सो बिकॉज ऑफ दैट द डिफरेंस बिटवीन गांधीनगर एंड मुंबई इज नॉट टू बिग, तो 2-2.5 नंबर के बीच में दोनों का डिफरेंस रहता है. सो कीपिंग दैट इन माइंड आप ये मान सकते हो कि 87 से लेकर के 87, 88, इनफैक्ट आप 88 पे जाके मेरा फोकस बार बार बन रहा है, 88 से लेकर के आपको टॉप 6, टॉप 7 कॉलेजेस मिलेगा. बैंगलोर विट क्लोज एट 100 to 105 इन बिटवीन समवेयर, और हैदराबाद वुड बी समवेयर बिटवीन 95 वुड बी द लोअर लिमिट फॉर हैदराबाद, इनफैक्ट 95-96, और उसके नीचे 88 से लेकर 95 के बीच में द रेस्ट ऑफ द अदर 5 कॉलेजेस, दैट वुड इंक्लूड कोलकाता, जोधपुर, भोपाल, गांधीनगर, मुंबई. तो ये आपको मिल जाएगा, कोलकाता, जोधपुर, भोपाल, गांधीनगर एंड मुंबई, ये सारे के सारे 87-88 के अंदर आ जाएंगे. और उसके नीचे जो बाकी के हमारे जितने सारे कॉलेजेस बनते हैं, पुट टुगेदर द रेस्ट ऑफ द कॉलेज, मुझे लगता है कि इस साल तकरीबन आपका कट ऑफ जो है 79-80 के आसपास जाना चाहिए. 79 and 80 वुड बी द 79-90 वुड बी द लास्ट कट ऑफ, कीपिंग इन माइंड दैट सोनेपत इज द लास्ट कॉलेज दैट इंट्रोड्यूस्ड, उसमें जाने के लिए आपको तकरीबन 78-79 मार्क्स आपको चाहिए पड़ेंगे, करीब करीब 80 मार्क्स के आसपास आपको इस पर्टिकुलर पेपर में चाहिए पड़ेगा टू गेट इनटू दैट पर्टिकुलर कॉलेज. सो ये रहेगा आपका, एंड बेस्ड ऑन दैट अभी आंसर की आने वाला है, और आंसर की के बाद आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा. वैसे आपको आंसर की मिल भी गया होगा, क्योंकि विद इन वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम यू विल फाइंड स्टूडेंट्स स्टार्टेड टॉकिंग टू ईच अदर, विद इन दैट टाइम यू विल बी एबल टू इवेल्युएट योर स्कोर, और विद इन दैट टाइम फ्रेम यू विल बी एबल टू फिगर आउट वेयर यू स्टैंड. एक्चुअली आई कुड सी सम ऑफ आर राइटिंग वी फोकस्ड ऑन क्रिटिकल एनालिसिस ऑफ करंट टॉपिक्स, बट दे आस्ट प्योर फैक्चुअल क्वेश्चन, दैट वॉज ऑल आई वॉज सेइंग बेसिकली. और इन लीगल रीजनिंग ऑल्सो हाई वेटेज वॉज गिवन टू लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, यस, तो कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर भी काफ़ी सारे सवाल आए. तो कुल मिलाकर के पेपर का जो लेवल था वो जो हमारी एक्सपेक्टेशन थी वैसी नहीं थी, जो हम यहाँ एक्सपेक्ट कर रहे थे पेपर को, पेपर काफ़ी नीचे आया. पर कई बार क्या होता है, पेपर जब नीचे आता है तो हम बिलीव नहीं कर पाते, क्योंकि बार बार कंसोर्शियम के तरफ से कोई आकर के आपको समझा रहा है, कोई आपके आपको डूज एंड डोंट्स बता रहा है, इतनी सारी बातें कोई बताता है तो ऐसा लगता है कि यार बहुत ऐसा स्टैंडर्ड पेपर आने वाला है, जैसा लगता है कि न जाने क्या होने वाला है. फिर उसके बाद आपके सामने बहुत ही सिंपल पेपर आ जाता है, तो आपका दिल जो है ना, जो मन है वो मानता नहीं है,
वो एग्री नहीं करता कि नहीं यार इतना इजी तो नहीं होगा, इसके अंदर कोई बात तो होगी। इस वजह से भी कई बार 2-4-5 नंबर आगे पीछे होते हैं। बट देन जब भी किसी स्टूडेंट के पहले 2 सेक्शंस अच्छे चले जाते हैं और तीसरा सेक्शन भी उसको ठीक लगने लगता है तो उसका कॉन्फिडेंस अपने आप ही बढ़ जाता है। बाय दैट टाइम उसको ये समझ में आ जाता है कि मैं सेलेक्ट हो रहा हूँ, मुझे अब अपनी स्पीड जैसी बनी हुई है, आई हैव टू मेंटेन दिस स्पीड फॉर द रेस्ट ऑफ द टाइम, बीइंग इन द पेपर आई हैव टू मूव फॉरवर्ड, आई नीड नॉट टू लुक बैक। कीपिंग दैट इन माइंड डेफिनेटली वो एक ऐसा स्कोर तक चला जाता है जिसकी वो शायद एक्सपेक्टेशन नहीं करता है बिफोर द एग्जाम, बट आफ्टर द एग्जाम ही कम्स आउट वेरी हैप्पीली। सो इसीलिए ये जो पेपर था कुल मिला करके आसान था, क्योंकि बीच में किसी भी सेक्शन में ऐसा कुछ नहीं था जो आपको रेस्ट्रिक्ट करे, जो आपको रोके, जिसमें आपका टाइम खराब हो। ऐसा टाइम खराब करने वाला ना तो कोई सेक्शन था ना तो कोई क्वेश्चन था। इसलिए मैं नहीं मानता हूँ कि पेपर वॉज मॉडरेट और पेपर वॉज टफ, पेपर वॉज एब्सोल्युटली इजी, बहुत आराम से पेपर कर सकते थे। यदि आपने ईमानदारी से पढ़ाई की तो दिस पर्टिकुलर पेपर इज ए केक वॉक, आप बहुत आराम से कर सकते हो, ठीक है ना। अब देखते हैं कि कहाँ तक कट ऑफ होता है। आई मे गो रॉन्ग, आई मे बी करेक्ट, राइट। तो इट इज जस्ट एन एनालिसिस दैट आई हैव फिगर्ड आउट फ्रॉम माई सेल्फ आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द क्वेश्चन पेपर। तो इसको आपको दिल पे नहीं लेना है कि सर मैंने तो 90 क्वेश्चंस करके आए हैं और आपने बोला कट ऑफ 80 आएगा तो क्या मैं बाहर हो जाऊंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सब कुछ एक्यूरेसी के ऊपर डिपेंड करता है। मैंने इस बात पे जरूर बहुत जोर दिया है कि इस पेपर में 120 सवाल करना वॉज नॉट ए बिग टफ, वॉज नॉट ए बिग टास्क, मतलब लोगों ने किया होगा 120 बड़ा आराम से। जैसे मैं क्लास में बार बार करता कहता था आपको, वी नीड टू स्टेबलाइज अवर अटेम्प्ट एटलीस्ट टू 120, उसके बाद हम देखेंगे कि हमारा गलत कितना हो रहा है कितना सही हो रहा है, सो दैट वी कैन फिगर इट आउट। तो इस पेपर में बेसिकली वो 120 का जो आपका अटेम्प्ट है वो बहुत आराम से आपका पूरा हो सकता था। एंजाइटी रहती है, और सेकंड क्या होता है, ऑफलाइन पेपर में गोले लगाने में भी थोड़ा सा टाइम जाता है, तो उसमें भी थोड़ा सा आपका टाइम खराब होता है। ऑनलाइन पेपर में तो क्या आप ओवल को जस्ट टिक करते हो एंड यू आर डन, बट यहाँ पर क्या आपको गोला भी लगाना पड़ता है, सो बिकॉज ऑफ दैट थोड़ा सा टाइम आपका खराब जाता है। सो बाय दैट कैलकुलेशन थोड़ा बहुत 1-2 नंबर आप आगे पीछे कर सकते हो, इट मे गो डाउन बाय 1 मार्क और 2 मार्क्स, बट उससे नीचे कहना मुश्किल होगा क्योंकि वेरी लिमिटेड नंबर ऑफ सीट्स एंड द नंबर ऑफ पीपल हु आर गोइंग टू राइट दिस एग्जाम वुड बी समवेयर क्लोज टू 60-70,000। उसमें से वी एक्सपेक्ट अराउंड मैं तो बोलूँगा कि 2% लोग भी बेहतरीन परफॉर्म करके आएंगे तो जो कट ऑफ मैं बोल रहा हूँ वो टच होगा। 2% मतलब 60,000 यदि बच्चे पेपर लिख रहे हैं तो 2% इज इक्वल टू 1200 बच्चे, तो 1200 बच्चे तो पेपर अच्छा करेंगे ही ना, तो उसमें से कई बच्चे थोड़ा बहुत अच्छा कर लेते हैं। तो कीपिंग दैट इन माइंड आई थिंक ये बात जाएगी, एंड लेट्स सी व्हाट हैपन, क्रॉस योर फिंगर। एनीथिंग दैट यू विश टू पुट ऑन दिस समिंग अप द डिस्कशन, यू आर एब्सोल्युटली वेलकम टू डू दैट। एनी क्वेश्चन दैट कम्स इन योर माइंड यू कैन अगेन ask me so that I can discuss it out further as well. If you want any reasoning behind my assumption of the cutoff for Bangalore and for the rest of the colleges, you can always do so. I'll be responding to all that. आप यदि कहोगे तो मैं यहाँ पर एक आइडिया से आपको लिख कर दे देता हूँ ताकि आपको ये याद रहे, ठीक है ना। टॉपर जो रहेगा बेसिकली इन द कंट्री वुड बी समवेयर क्लोज टू 130 अराउंड, है ना। अब इसमें प्लस माइनस 2% आगे पीछे हो सकता है। नंबर वन, बैंगलोर वुड कट ऑफ, बैंगलोर का कट ऑफ जैसे मैंने आपको बताया 100 to 105। हैदराबाद में डेफिनेटली बोलूँगा 95 के आसपास, ठीक है ना। एंड बिटवीन 88 to 94-95 वी हैव कोलकाता, वी हैव जोधपुर, भोपाल, गांधीनगर एंड मुंबई, एंड बिटवीन 78 बोलूँगा तो दैट वुड बी बेटर, इनफैक्ट 78 वुड बी द बेटर आइडिया। 78 इज द लोअर कट ऑफ इन द फर्स्ट लिस्ट, कट ऑफ इन द फर्स्ट लिस्ट मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। ये आपका कुछ इस प्रकार से होना चाहिए। और पेपर का एनालिसिस पेपर वॉज इजी, ठीक है ना, नॉट टफ, सो देयर बाय
इस पेपर में आपको थोड़े से अच्छे अटेम्प्ट के साथ आगे बढ़ना चाहिए था। चलिए, कुछ बच्चों ने पूछा है, अंबर पूछा है, सर आई स्कोर्ड अप्रोक्सीमेटली 82 मार्क्स। हाँ, मुझे लगता है आप अंबर अंदर हो, यू आर इन साइट, क्योंकि 78 वुड बी द लोअर कट ऑफ, ऐसा मेरे को मान के चल रहा हूँ। देखो, दो तीन लिस्ट आती है, ठीक है ना, मैं बाद में भी आपको अपडेट करूँगा कि सेकेंड लिस्ट में क्या होता है, थर्ड लिस्ट में क्या होता है, और किस तरह के बच्चे कॉलेजेस वगैरह लेते नहीं हैं, इनफैक्ट दैट आई विल डेफिनेटली डिस्कस। लेकिन 82 इज़ अ सेफ स्कोर, यू आर इन सेफ जोन, नथिंग टू वरी अबाउट इट, ठीक है ना अंबर, बट आई डोंट हैव एनी रिजर्वेशन, ठीक है। मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, दिस पर्टिकुलर टॉक इज विद रिस्पेक्ट टू जनरल कैटेगरी ओनली, ये मैं जनरल कैटेगरी को ही लेकर बात कर रहा हूँ, सो नथिंग टू वरी अबाउट इट एट एनी अलर। हाँ, आपको डेफिनेटली मिलेगा, सो डोंट वरी अंबर, आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। दिस वुड बी द फाइनल अंडरस्टैंडिंग ऑफ क्लैट 2021 पेपर, राइट। एनीथिंग एल्स दैट यू वुड सम अप और समबडी वुड पुट सम लाइट ऑन दिस, किसी को कुछ और थोड़ा सा इसमें और डिस्कशन करना है, तो आई विल बी कंटिन्यूइंग दिस पर्टिकुलर अंडरस्टैंडिंग, दिस पर्टिकुलर टॉक, नथिंग टू वरी अबाउट इट प्लीज, है ना। तो आप इसको समझ जाइए, और किसी को मेरी बातों को दिल पे नहीं लेना है, इसलिए क्योंकि मेरी कोई ज्योतिष विद्या नहीं है, इट इज़ जस्ट अ स्मॉल मैथमेटिकल कैलकुलेशन दैट आई हैव डन, दैट्स इट, ओके। कई बार वो 2% के एरेटा के अंदर समराइज हो जाता है, और कई बार वो 10% एरेटा में समराइज होता है, ठीक है ना। तो इसीलिए यू नीड नॉट कंसिडर दिस टू बी समथिंग जो आपको लगता है कि नहीं सर आपने तो ऐसा बोल दिया और मेरा दिल टूट गया, नो इट इज़ नॉट टू हर्ट एनी बडी, ऑल ऑफ यू आर वेरी प्रेशियस, लेकिन इस तरह का मामला कुछ होना चाहिए, और इससे हमको ये आइडिया लगता है कि नेक्स्ट ईयर जब हम कोई बात करेंगे, व्हाट वुड बी द बेसिस ऑफ आवर टॉक दैट वी कैन डिराइव इट आउट फ्रॉम दिस काइंड ऑफ डिस्कशंस। सो दिस ऑल्सो एनलाइटन अस इन ए वे दैट वी आर एबल टू टॉक सेंस टू आवर स्टूडेंट्स, एंड दिस विल मेक अस बोथ helpful as to how we could perform in near future with the rest of the exams and the endeavors that we take in our life, right? Thank you so much. Have a nice evening. See you soon. Bye-bye and have a nice day.